नमस्कारम। आज बात करेंगे आयुर्वेद के ग्रंथों में से ली गई एक ऐसी गोली की, ऐसे फार्मूले की जिसके प्रयोग से अस्थमा, दमा का अटैक, सांस चढ़ना, साइनस का अटैक और कहीं भी शरीर में रेशा पस भर जाना, उसके लिए बहुत ही कारगर है। इस गोली का नाम है कफ केतु रस। कफ केतु रस 5 चीज़ें इसमें डलती हैं, कोई महंगी नहीं है, बड़ी इफ़ेक्टिव है। और 5 चीज़ें कौन सी हैं? एक है इसमें शंख भस्म, जो कि कई बार जैन परिवार के लोग शंख भस्म हो तो शायद ना प्रयोग करें, बाकी लोग इसको ले सकते हैं। वो भी अगर चाहें, बीमारी ज़्यादा तंग कर रही है तो अपने गुरुओं से पूछ कर ले सकते हैं। शंख भस्म। दूसरे नंबर पर इसमें डली है पिपली। तीसरे नंबर पर इसमें डला है सुहागे की खिल, जिसको आप टंकन बोल देते हैं, बोरेक्स बोल देते हैं। और चौथे नंबर पर इसमें डली है अदरक का रस। 5वें नंबर पर है वच्छनाग। अदरक के रस में दरअसल इसको 3 दिन ये चारों चीज़ों को घोटना होता है, फिर उसके बाद ये तैयार होता है। घोटने से ये सारी चीज़ें जो हैं अलग अलग गुण रखती थी पहले, बाद में वो अलग बन गई, अलग चीज़ हो गई। तो वो ये जो है, ये कहीं पर भी अगर मान लो फ़र्ज़ करो दांत में रेशा पड़ गया है, पस भर गई है, उससे दर्द होता है, अब कितनी देर पेन किलर खाओगे, कितने मंजन करोगे? आप अगर इसको रेगुलर लेते हैं सुबह शाम गर्म पानी से, तो वो ये कफ ठीक कर देगा। दांत का कहीं पर अंदर पस भर गई, कहीं कफ भर गया, कहीं फोड़ा नहीं सूख रहा, उस कोई कई बार रेशे वाला पस निकलती जा रही है कहीं से, बॉडी के किसी पार्ट से, तो उस कंडीशन में कान में पस भर जाती है, वो बहता है, कान का बहना, ये एक गोली इसमें काम आती है। छींकें आती हैं, साइनस की प्रॉब्लम है, बार बार नाक, रनिंग नोज जिसको बोलते हैं, टैप की तरह, पानी की नलके की तरह, या ना भी निकले, अंदर जमा हुआ, आप देखते हैं कि अंदर कफ जम गया है। अब कई बार कफ की वजह से, अस्थमा की वजह से, या सांस चढ़ने लग जाता है, या कई बार बुखार आ जाता है, हल्का हल्का छोटा मोटा बुखार भी कवर कर जाती है कफ, क्योंकि ऑटोमेटिकली जब कफ को ठीक करने लगेगी तो आपका बुखार भी हल्का हल्का कम कर देगी। एंटीबायोटिक से बच जाता है इंसान, एंटी एलर्जिक गोलियां खाने से बच जाता है जिन लोगों को साइनस है। अब कोई तकलीफ़ में है, कोई चारों तरफ उसको कुछ समझ नहीं है, वो तो एंटी एलर्जी खाएगा ही खाएगा। लेकिन जो थोड़ा समझदार हो गया, यानी उसको थोड़ा पता चल गया भी इसमें कोई चीज़ ऐसी गलत डली ही नहीं है, तो फिर वो आराम से इसको ले सकता है। कितनी मात्रा में? बड़े आदमी को 2-2 रत्ती दे देते हैं, 250 मिलीग्राम सुबह शाम। छोटा बच्चा है अगर 5 साल 7 साल तो 1-1 रत्ती दे देते हैं, उससे छोटे को अगर देते हैं तो आधी रत्ती दे देते हैं। इस तरह से देने की कई विधियां हैं। अगर तो आपको पता है कि कफ जो है मेरी बॉडी के किसी पार्ट में है, और पार्ट में, जैसे कान हो गया, अंदर फेफड़ों में हो गया, या किसी जगह पे शरीर में बॉडी में है, तो उसके लिए तो गर्म पानी से इसको देते हैं। अगर लगे कि नहीं गले में चिपका हुआ है, जो तंग कर रहा है, जिसकी वजह से सांस चढ़ रहा है, सांस बैठे बैठे कठिनाई से लेना पड़ रहा है, तो उसके कंडीशन में फिर अदरक का रस लेके 1 चम्मच शहद लेके उसमें इसकी डोज मिक्स करके 2 रत्ती धीरे धीरे चटवा देते हैं, तो सारा फिर अंदर से उतर जाता है और साफ भी हो जाता है। जो बार बार व्यक्ति अनकंफर्टेबल हो रहा होता है उसमें ये बड़ा ही अच्छा है। साइनस की बात मैं कर रहा था, तो साइनस के लिए जो अंदर ट्रैक में जब सूख जाता है, कफ जम जाता है, कई बार कई लोगों को अंदर नलियों में पुराना कफ जम जाता है, उसकी वजह से उनको इरिटेशन होती है, कुछ लगता है ऐसे अटका हुआ यहाँ, उसको भी अगर शहद अदरक के साथ ये दें तो पिघला करके ये ख़त्म कर देता है। कितने दिन ले सकते हैं इसको? हफ्ता, 10 दिन, 15 दिन दे सकते हैं। बस इतना ध्यान रहे इसमें सुहागे की खिल डली हुई है, जो कि कफ को फिर अच्छी तरह से सुखा देती है। तो आप अगर एक बार जब ठीक हो जाते हैं तो फिर शौकिया तौर पे इसको ज़्यादा देर ना लें। बाकी अगर लक्ष्मी विलास रस कई लोग लेते हैं, वो कई बार लगता है कि असर ही नहीं कर रही इस बार, उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए भी साथ में लगवा देते हैं, एक लक्ष्मी विलास रस और एक ये। इस तरह से भी बड़ा हेल्प हो जाती है। जो लोग महंगी दवाएं नहीं खरीद सकते उनके लिए तो ये तोहफा है। तो कफ केतु रस आप अपने नियरेस्ट आयुर्वेदिक स्टोर से, अपने वैद्य जो आपका फैमिली डॉक्टर है, मैं समझता हूँ कि आपको एक अपना आयुर्वेद का फैमिली डॉक्टर भी अपॉइंट करना चाहिए। मैं तो वीडियो से सिर्फ जानकारी शेयर इसलिए करता हूँ, इसलिए नहीं कि आप इसमें कोई दूसरों के इलाज करने में पड़ जाएं। बड़ा एक समझने का ढंग है। मैं तो अवेयरनेस फैला रहा हूँ कि हमारे आयुर्वेद में ये चीज़ें हैं, पर आपको बड़ी खूबसूरती से अपना एक आयुर्वेदिक डॉक्टर भी, जैसे आपका एक एलोपैथिक फैमिली डॉक्टर है, एक आयुर्वेदिक डॉक्टर भी आपका होना चाहिए। आप उसके पास जब भी मैं आपको ऐसी चीज़ें जानकारियाँ देता हूँ, आप उनसे रिकमेंडेशन लेके अपना पूछ के फिर चला करें। यही एक समझदारी है। आज फिलहाल इतना ही। नमस्कारम।